हेलो फ्रेंड्स, आज हम लेके आए एक नई वीडियो। इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम अपने फ़ोन में कीपैड साउंड को कैसे ऑन कर सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए। तो वीडियो शुरू करते हैं गाइस। तो हम पहले जाएंगे पहले सेटिंग पर। हमने सेटिंग ओपन किया गाइस। अब जैसे यहाँ एमएस को करेंगे ओपन, जैसे हम यहाँ नीचे आएंगे कीपैड साउंड, इसको हम कर देंगे ऑन। तो आप देखिए गाइस हमारी हो चुका है ऑन और हमारी वीडियो यहीं होती समाप्त। मिलते नेक्स्ट वीडियो में और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू।